अपने घर ले गया। वहां उसने उनके लिए एक नया सुरक्षित घोंसला बनाया और उनकी देखभाल की। धीरे धीरे चिड़िया और उसके बच्चे फिर से स्वस्थ होने लगे। कुछ दिनों बाद जब वे उड़ने लायक हो गए तो मछुआरे ने उन्हें खुले आसमान में उड़ने दिया। लेकिन चिड़िया कभी कभी वापस आकर मछुआरे के घर के पास बैठती, जैसे कि वह उसका धन्यवाद करने आई हो। इस तरह एक तूफान ने उसका घर छीन लिया था, लेकिन मछुआरे की दया और करुणा ने उसे नया जीवन दे दिया। It's time to all choose your time.